गैस ये बेरी का पेड़ है, इस पे बेर आते हैं। और अब मैं घर वापस जा रही हूँ। सोचा इस लोकेशन पे एक ब्लॉग ही बना लेती हूँ, क्योंकि इधर मैं आई थी, मुझे ये अच्छा लगता है। इधर मोर हैं, चिड़ियाँ भी चौंचियाती रहती हैं, और ये सब कुछ मेरे को बहुत अच्छा लगता है। मैंने सोचा आपको भी बहुत अच्छा लगेगा, इसीलिए गैस हम यहाँ निकल आए। आपको वीडियो ब्लॉग बनाते समय मैंने सोचा सबकी आवाज़ अच्छी लगती है, चिड़ियों की। सुबह सुबह 6 बज रहे हैं सुबह सुबह, और इधर काफ़ी जामुन भी पड़े हुए हैं ना गैस। मैंने सोचा मैं जामुन भी बीन के लाती हूँ बच्चों के लिए, क्योंकि गैस आप लोग देख सकते हैं कि मैं कितनी मेहनत से वीडियो बना रही हूँ, कितनी मेहनत करती हूँ वीडियो बनाते समय। एक बहू हो के, इस गांव की मैं बहू हूँ, फिर भी इस गांव में मैं वीडियो बनाने आती हूँ। लोग तो मेरे को देखते रहते हैं, सोचते हैं ये बहुत वीडियो बनाने में मस्त है। गैस मैं बहुत मेहनत कर रही हूँ, प्लीज़ गैस मेरी मेहनत जाया नहीं जाना चाहिए, इसका फल ज़रूर मिलना चाहिए गैस। ऐसे ही मुझे प्यार सपोर्ट बनाए रखें। मैं बहुत मेहनत से गांव में से निकल आती हूँ वीडियो बनाने के लिए, ब्लॉग शूट करने के लिए। ला डब्बा ले चल। तो चलो गैस मैं अपने घर जा रही हूँ। काफ़ी जामुन इस पेड़ से हमने बीने थे, बहुत जामुन इकट्ठा कर लिए हैं। ये जामुन का पेड़ है, तो कर सकते हैं गैस। यहाँ पर काफ़ी पानी भरा हुआ है, धान के खेत लगे हुए हैं। चलो गैस मैं घर के लिए निकल चुकी हूँ। ये बहुत शोर मचाते हैं, मेरे साथ ही में रहते हो, शोर मचाते रहते हैं। दोस्तों क्या है कि आप देख सकते हो, इधर ये गांव की पुलिया थी, ये टूट चुकी है। कितना पानी भरा हुआ है यहाँ पर, बहुत सारा पानी भरा हुआ है। वो सामने टंकी है, दिखती है। और गैस इस मतलब मौसम में, बारिश में ये घास बहुत जमती है। इधर देखो ये घास बहुत है, बहुत है ये घास। बहुत घास है इधर। ये वाली घास अच्छी भी लगती है, मुझे तो ये घास अच्छी भी लगती है देखने में। सुंदर सुंदर छोटे छोटे फूल निकलते हैं इसमें, बहुत अच्छा लगता है गैस। और मुझे तो सबसे ज़्यादा शहर से अच्छा कोयल बोल रही थी गैस, कोयल कू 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 कू, कोयल सी तेरी बोली कुकू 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 कुकू, सूरत है कितनी भोली कुकू कुकू। तूने मेरे तन को छुआ, मन में हुई कोई हलचल, दिल मेरा डोल गया, ऐसे उड़ा तेरा आंचल। तूने मुझे बेचैन किया, तूने भी तो मेरा चैन लिया, बातों में तेरी सरगम कुकू कुकू। गैस पूरा गाना मेरे को नहीं आता, इसलिए मैंने गा के आपको सुना दिया। इसी वजह से इस ब्लॉग को बनाने आए थे, इस लोकेशन पर। आपको ये लोकेशन कैसी लगी? बहुत मज़ा आएगा आपको पूरा ब्लॉग देखते समय। चिड़ियों की चहचहाट,
तो गैस गांव हमारा बहुत नज़दीक रह गया है, बस यही गांव दिख रहा है। मैं जा रही हूँ, ब्लॉग यहीं बंद करती हूँ। आगे ऐसी वीडियो आपको मिलती रहेगी, तब तक के लिए ये लोग सब देखते हुए मुझे जाते हैं कि ये वीडियो बना रही हैं। इस पे बैठी है पड़ुकिया, गांव में पड़ुकिया बोलते हैं इसे, कबूतर वाली पड़ुकिया।